बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। होम्योपैथिक फिजिशियन डॉक्टर राना मोहम्मद सरवर, मेरे साथ होम्योपैथिक फिजिशियन डॉक्टर मोहम्मद आजम साहब। नाजरीन जी वकार सर्दियों का मौसम है और पेशेंट, बहुत सारे पेशेंट जो हैं, बच्चे उनमें शामिल हैं, ख्वातीन शामिल हैं, और वो खुश्क खांसी जो है, ड्राई कफ, बहुत ज़्यादा पेशेंट आ रहे हैं। उसके लिए ब्रायोनिया बेहतरीन मेडिसिन है। डॉक्टर साहब क्या कहेंगे इसके अलावा? रियोमैक्स मेडिसिन जो है, दूसरा जो है वो बहुत कमाल की मेडिसिन है होम्योपैथिक में। 30 पोटेंसी में जो है 5-5 कतरे सुबह दोपहर शाम ले लीजिए। हुपिंग कफ जो काली खांसी उसमें बहुत अच्छा काम करती है। जी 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 डॉक्टर साहब, तो रियोमैक्स जो है वो भी आप 30 पोटेंसी में ले सकते हैं, और ब्रायोनिया मेडिसिन जो है वो भी आप लोग जो है, अगर आपको खांसी है, खुश्क खांसी, तो फिर आप वो 30 पोटेंसी में ले सकते हैं जी।